सो गाइज वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। टेक्निकल मेज में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज की जो अनबॉक्सिंग होने वाली है, तो पिछले वीडियो में आपने देखा था कि S100 का हम लोग ने अनबॉक्सिंग किया था। तो मेरे साथ में मैंने S60 फोर्ड S60 भी मंगाया है, जो कि 60 वाट का प्रोडक्ट है, जो मैंने फ्लिपकार्ट से मंगाया था। एक एट ए टाइम दोनों पीस आए थे। तो S100 का तो आपने अनबॉक्सिंग देखा है, तो अभी आज हम लोग करने वाले हैं S60 का अनबॉक्सिंग। तो ये जो S100 का आप देख सकते हैं मेरे पीछे, ये जो मैंने लगाया था S100, ये मैंने टेलीविजन के लिए यूज़ किया है। तो ये मैं पीसी के लिए यूज़ करने वाला हूँ। तो हम लोग आज इसको पीसी पे इंस्टॉल करके इसका जो ऑडियो साउंड वगैरह है वो आपको मैं उसका क्वालिटी दिखा दूँगा, आपको सुनाऊँगा। तो जल्दी से फटाफट अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो पूरा देखना। पूरा देखने के बाद में वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चलो चालू करिए। तो फ्लिपकार्ट की तरफ से ये ओपन बॉक्स डिलीवरी था। तो डिलीवरी बॉय ने ऑलरेडी मुझे ये बॉक्स ओपन करके दिखाया था। तो ऑलरेडी इसका अनबॉक्सिंग हो गया है। तो हम लोग फिर से ओपन कर देते। तो ये ओपन करने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे एक बॉक्स आता है और यहाँ पे और एक बॉक्स आता है। तो इसे हम लोग साइड में रख देते हैं मेन बॉक्स को, और एक छोटे बॉक्स में देख लेते हैं हम लोग क्या क्या आता है। तो यहाँ पे हमें आता है एक अडाप्टर आता है, जो कि है 15 वोल्ट का। तो इसे हम लोग साइड में रख देते हैं। और साथ में हमें 2 AAA साइज़ बैटरीज मिल जाती है, तो इसे भी साइड में रख देते हैं। और एक ऑक्स केबल मिल जाता है, तो इसे भी साइड में रख देते हैं। तो इसको हम लोग ओपन कर देते हैं। ओपन करने से पहले मैं आपको दिखा दूँ इसका। तो मीवी फोर्ड S60 60 वाट साउंड बार है, जो कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में मेंशन किया था। प्राउडली मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, तो गो फॉर इट ब्रॉज। तो ये मीवी की तरफ से है, तो इसे हम लोग ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पे ये बॉक्स जो है ऐसे ओपन हो जाता है। ओपन होने के बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे दोनों जगह पे अच्छा सा प्रोटेक्शन दिया हुआ है, नीचे भी प्रोटेक्शन दिया हुआ है। यहाँ पे वापस से हमें एक रिमोट मिल जाता है, जिसमें कि HDMI का इसमें फीचर नहीं है। तो बाकी जो S100 है उसमें HDMI रहता है, इसमें HDMI नहीं है। तो बाकी सब 4 ऑप्शन है, बाकी रिमोट तो सेम ही है। तो इसे हम लोग साइड में रख देते हैं। कुछ हमें पेपर्स मिल जाते हैं, तो इसे भी साइड में रख देते हैं। अभी हम लोग देखते हैं इसे यहाँ पे ओपन कर दिया। तो जैसे कि आप देख सकते हैं सेम S100 की तरह ही है, लेकिन इसका जो साइज़ है उससे कम है, क्योंकि ऑब्वियसली वो 100 वाट का है और ये 60 वाट का है। तो सेम ग्लॉसी फिनिश आता है, रबर पैड आता है। पीछे के साइड में हमें USB मिलता है, कोएक्शियल मिलता है, ऑक्स मिलता है, और DC 20 वोल्ट का हम लोग को DC जैक मिल जाता है। और सामने की तरफ अगेन जो ऊपर का इसका फिनिशिंग है यहाँ पे ग्लॉसी है, और जो S100 में है वो पूरा यहाँ से यहाँ तक ये नेट रहता है मेटल का। तो अभी मेटल का नेट तो यहाँ पे ही है, और ऊपर ग्लॉसी फिनिश दिया हुआ है, मीवी का ब्रांडिंग किया हुआ है। तो इसे हम लोग अभी इंस्टॉल करके चेक कर लेते हैं कि आवाज़ कैसा आता है। और गाइज़ अगर हम लोग बात करेंगे राइट हैंड साइड में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये पावर का बटन दिया हुआ है, प्लस माइनस का दिया हुआ है, और नीचे एक मोड का बटन दिया हुआ है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये इसके साइड में आता है, S60 में आता है, S100 में नहीं आता है। तो गाइज़ यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ पे ये जो साउंड बार है अभी फ़िलहाल तो कंप्यूटर टेबल पे ऐसे ही रख दिया है, और इसको मैंने यहाँ पे पीछे से ऑक्स केबल में कनेक्ट कर दिया है, क्योंकि भी पीसी में तो ब्लूटूथ है नहीं, तो मैं ऑक्स से ही चलाऊँगा। तो यहाँ पे मैंने NCS का ओपन कर दिया है। तो मैं आपको ऑडियो क्वालिटी सुना देता हूँ। ये था इसका साउंड क्वालिटी। आपने हेडफोन तो ज़रूर लगाएंगे, तो एक मैं गेम भी खेल के देख लेता हूँ
कि गेम में कैसे आवाज़ आती है। तो इसके लिए मैं ओपन करता हूँ। काफ़ी अच्छा ऐसा सिनेमैटिक सा एक्सपीरियंस आ रहा है। दावा लगे। उडी मारू शकतो। आपको आवाज़ तो आई होगी, तो काफ़ी सिनेमैटिक सी और बहुत अच्छी आवाज़ है इसमें।